डिस्प्ले के लिए, एक्सटर्नल डिस्प्ले के लिए तुरंत एक डिटेक्शन सिग्नल जाता है पीसीएच के पास या फिर ग्राफिक्स के पास कि कनेक्ट हो गया है, अब काम करना शुरू करो। अब देखो ये पाथ देखो, अब ये 19 पिन का ये पाथ को समझना पड़ेगा। इस पाथ को समझ सकते हो? ये वाला लॉजिक हाई सिग्नल है कि लॉजिक लो सिग्नल है? ये वाला जो है हाई है कि लो? सर लो होगा। क्यों होगा लो?